अभी जो है गाइस मैं आप लोगों को अपने रूम का टूर करवाने वाला हूँ। इस टूरिस्ट मैप के प्लान को देखकर ना हमारा ये प्लान बना है कि हम लोगों को यहाँ से एक जगह पर जानी चाहिए। जो मर्जी हो जाए, जितनी मिट्टी उड़े। मैंने यार आज कैप नहीं पहनी, कभी कभार बंदा ना हिप्नोटाइज हो जाता है पहाड़ों को देख के। और आपको मैं व्यू दिखाता हूँ, इतना हैवी किस्म का कसम से व्यू आ रहा है ना। जी फरहान भाई मजा आ रहा है, बताओ किधर है हम, जल्दी बताओ। ये है मंठोका वाटरफॉल। ठंडक महसूस हो रही है फ्रेंड। अभी जो है गाइस मैं आप लोगों को अपने रूम का टूर करवाने वाला हूँ कि देखते हैं हम लोग का रूम है कैसा। ये चेक करो गाइस, ये हम लोग का है सिंगल बेड का रूम। और ये देखो ज़रा इंटरेस्टिंग चीज़ तो फ्रेंड्स ये है, इंप्रेशन अच्छा हम लोगों का पड़ा। इन्होंने एक सोप, साथ में टिश्यू पेपर, टिश्यू का यानी टॉयलेट पेपर, और साथ में देखो ज़रा टॉवल के साथ इन्होंने कितना अच्छा हार्ट बनाया हुआ है। इसके ऊपर भी बनाया हुआ है और साथ में उसके ऊपर भी बनाया हुआ है। मतलब कि यस स्कर्दू के जो लोग हैं बहुत ज़्यादा वेलकमिंग है। मतलब कि ओके फरहान भाई हैं, वेलकमिंग लोग हैं, काफ़ी अच्छा इंप्रेशन पड़ा है इस वजह से, सिर्फ और सिर्फ ये हार्ट की वजह से जो इन्होंने बनाया हुआ है। टुडे गाइज वी आर गोइंग टू मंठोका वाटरफॉल, जो कि बहुत ज़्यादा स्कर्दू का फेमस है। स्कर्दू के पास लगता है, स्कर्दू से बाहर है। सो 50 किलोमीटर्स की राइड है, 50 किलोमीटर्स जाना है, 50 किलोमीटर्स वापस आना है अपने होटल है। सो आज का ये प्लान है। सो निकलते हैं, बस रेडी शेडी हो चुके हैं, पहले नाश्ता करना है और देखते हैं फिर आगे क्या करते हैं। और गाइज़ ये चेक करें, ये है स्कर्दू का मेन रोड, ठीक है, मतलब कि मेन बाज़ार, ठीक है। यहाँ वाली साइड पर भी है और शॉप्स जो हैं वो इस साइड पर भी हैं। और जो हमने आज जाना है मंठोका वाटरफॉल, वो इधर से जाना है। स्कर्दू जो है ना फ्रेंड्स, वो पूरे शहर आबाद हुआ है। और यहाँ पर जो है वो मैं समझता था यहाँ पर जो लोग हैं उनको इतना ज़्यादा आइडिया वगैरह नहीं है, नॉलेज वगैरह का। लेकिन यहाँ पर मेरी उम्मीदों पर पूरा पानी फिर चुका है। वो इस सेंस में क्योंकि यहाँ के लोग बहुत ही चालाक, होशियार, समझदार और वेलकमिंग है। बहुत अच्छे लोग हैं, कुछ अच्छे हैं कुछ बुरे हैं, ऐसे कैसे। मेरा तो यहाँ पर टू बी वेरी ऑनेस्ट बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा लोगों के साथ। मैं जब किसी से कोई भी बातचीत करता हूँ, सलाम करता हूँ या वैसे, तो काफ़ी अच्छे से वो रिस्पांस करते हैं। सो फटाफट से अब निकलते हैं मंठोका वाटरफॉल के लिए। ओके गाइस, अभी जो है हम लोग पहुँच चुके हैं क्वेटा कैफ़े और यहाँ से हम लोग करेंगे नाश्ता। सबसे पहले नाश्ता करना है, उसके बाद जाके जो भी करना है वो एक्टिविटी करेंगे। एक दो एक्टिविटीज़ आज करेंगे, बाकी कल करेंगे, देखेंगे क्या सीन है। और मेरे होंठ बहुत ज़्यादा फट चुके हैं, चेक कर सकते हो आप, पूरे ड्राई हो चुके हैं, डिहाइड्रेशन हो गई थी यार रास्ते में। तो दैट्स वाई, इस वजह से ये हालात हैं इधर के। हमने बैठे बैठे मुझे व्यू नज़र आया कि यार ये तो स्कूल है, यहाँ पर ये बच्चे देखो यार स्कूल पढ़ने जा रहे हैं। कोई मेरे ख्याल से कॉलेज है ये, उसवा बॉयज़ कॉलेज कर दूँ। हाँ भाई, वो स्कूल भी साथ ही है, पीछे मेरे ख्याल से कॉलेज है, आगे जो है स्कूल है। वो देखो बच्चे जा रहे हैं। मैं समझता था कि यार इन जगहों पर कोई तालीम का कोई सीन नहीं है, जो लोग पढ़ने के लिए आते हैं वो शहरों में आते हैं। लेकिन नहीं यार, यहाँ पर तो स्पेशल कॉलेज भी बना हुआ है, स्कूल भी बना हुआ है बच्चों को तालीम देने के लिए। तो ये मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी है और मैं काफ़ी ज़्यादा इससे इम्प्रेस भी हुआ हूँ आज। वाह जी वाह, जिस कैफ़े में फ्रेंड्स हम लोग रुके हैं वो ये जगह है। और यहाँ पर इन्होंने सारी टूरिस्ट की जो है ना इन्फॉर्मेशन मैप हम लोगों को दिया हुआ है। इस स्कर्दू के अंदर हम कहाँ घूम सकते हैं वो देखें। वो है मंठोका, जिधर हम लोगों ने जाना है। अभी हम यहाँ पर हैं और हम लोगों ने यहाँ पर जाना है। टोटल ये किलोमीटर जब आप कैलकुलेट कर रहे हैं तो मैक्सिमम 65 बनता है। और बाकी ये सारी टूरिस्ट प्लेसेस हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को जाना हो तो आप आराम से जा सकते हैं। इस टूरिस्ट मैप के प्लान को देखकर ना हमारा ये प्लान बना है कि हम लोगों को यहाँ से एक जगह पर जाना चाहिए। एक डेजर्ट है फेमस यहाँ पर, कोल्ड डेजर्ट, उधर जाकर हम लोगों को विजिट करना चाहिए। क्योंकि वहाँ यहाँ से वो बहुत ज़्यादा पहले वो करीब है। पहले ये कर लेते हैं क्योंकि बाद में धूप हो जाएगी। ये मैंने आपको बताया कि इधर हम इस टाइम मौजूद हैं क्वेटा दरबार कैफ़े, ठीक है। यहाँ से हम जाएंगे तो 12 किलोमीटर की राइड के बाद हम लोग को मिल जाएगा सरफरंगा डेजर्ट। तो इधर आज हम लोग सबसे पहले यहाँ पर जाएंगे, उसके बाद देखेंगे फिर इस सब में से हम लोग और कहाँ जा पाते हैं। काफ़ी अच्छी चीज़ इन लोगों ने बताई है। हम लोग को जो चीज़ों को नहीं पता उन चीज़ों को भी हम लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं, जो लोग नए आए हैं। मतलब कि हम स्कर्दू में थोड़ी ना रहते हैं, हम लोग को 3-4 जगहों का पता है ज़्यादा से ज़्यादा। और इन लोगों को पूरा स्कर्दू के बारे में पता है, गिलगित बल्तिस्तान के बारे में। सो अच्छी चीज़ है, हम लोग टूर प्लान कर सकते हैं इसके अकॉर्डिंग। ओके गाइस, अभी जो है हम लोगों ने नाश्ता जो है अपना डन कर लिया, बस निकलते हैं। फ्रेंड्स अभी जो है हम लोग का प्लान था सरफरंगा डेजर्ट जाने का, लेकिन क्या प्लान चेंज होकर आया कि भाईजान अब जो है हम लोग को मसूर रॉक पर जाना चाहिए, ठीक है। अभी मैं आपको पिक्चर में दिखाता हूँ कि वो रॉक है कैसा। इस टाइम हम यहाँ पर मौजूद हैं और हम यहाँ से 16 किलोमीटर की राइड करके हम लोग इस जगह पर जाएंगे, यानी वो होते हैं मसूर रॉक 16 किलोमीटर। तो अभी यहाँ पर जाते हैं, यहाँ पर जाके बड़ा कमाल का व्यू आएगा। मैंने बड़ा देखा है कि यार लोग यहाँ पर जाते हैं, पिक्चर्स क्लिक करते हैं। सो आज हम लोग भी जाके एक्सपीरियंस करने वाले हैं। कौन कहता है गाइस कि स्कर्दू आबाद नहीं है? स्कर्दू में तो भाई पूरा शहर आबाद है यहाँ पर। ओके गाइस, अभी जो है मैंने जो है जैकेट वगैरह पहनी है क्योंकि जो टेम्परेचर है ना यहाँ का ज़्यादा हो जा रहा है, यानी ठंड हो जा रही है।
तो मैंने सोचा, और बारिश वाला भी मौसम है, बादल हल्के हल्के निकले में, सो ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं, तो मैंने कहा रिस्क नहीं लेते, नज़ला वगैरह हो इससे पहले जैकेट निकाल के पहन लेते हैं, क्योंकि अभी हम लोगों ने जाना है आगे, देखो किधर जाते हैं, क्योंकि प्लान नहीं हो पा रहा कि जाना किधर है, वो तो अब आगे आगे जहाँ पर पहुँच जाएंगे फिर आपको बताऊँगा कि हम पहुँच गए हैं इन जगहों पर। लेकिन आज के दिन हम लोग जो है स्कर्दू की बेस्ट प्लेसेस को एक्सप्लोर करने वाले हैं। आज के दिन भी करेंगे, कल के दिन भी करेंगे, लेकिन आज जो करेंगे वो आपके साथ फिलहाल शेयर करेंगे। जो मर्जी हो जाए, जितनी मिट्टी उड़े, मैंने यार आज कैप नहीं पहनी क्योंकि मेरे बाल ना इतने अजीबोगरीब किस्म के 3 दिन से आ रहे हैं ना, आज मैंने रहना ही ऐसा है क्योंकि वी आर इन स्कर्दू। रास्ते में चेक करो फ्रेंड्स, मंठोका वाटरफॉल जाने की कैसे कैसे जो है ना रास्ते आते हैं, और वो देखो सामने किसी ने कैसे पहाड़ के ऊपर लिखा हुआ है लब्बई या हुसैन। मतलब कि समझ से बाहर की बात है कि इतनी ऊंचाई पर कैसे जाकर लिखा होगा उसने वहाँ पर। जिसने भी ये लिखा होगा ना उसको मेरी तरफ से सैल्यूट है बहुत बड़ा। फाइनली फ्रेंड्स हम लोगों ने जो है वो टिकट्स ले लिए, 200 की टिकट थी मंठोका वाटरफॉल की, ठीक है। अब जो है अंदर चलते हैं। ओके गाइस, फाइनली हम जो है फाइनली ऑफिशियली मंठोका वाटरफॉल पहुंच चुके हैं, और आपको मैं व्यू दिखाता हूँ। इतना हैवी किस्म का कसम से व्यू आ रहा है ना, मज़ा आ गया यार, दिखाता हूँ। चेक करो यार कितना हैवी किस्म का ये वाटरफॉल हो रहा है भाई। हम वहाँ पर जाके बिल्कुल फ़ोटोशूट अपना करने वाले हैं, ठीक है। और पानी चेक करो ज़रा, बहे जा पानी जो है वो बहता बहता पता नहीं कहाँ आगे तक जो है जो जा रहा है, ठीक है। अभी मैं आगे भी जाके देखता हूँ कैसा है पानी। ठंडक महसूस हो रही है फ्रेंड्स, बड़ा मज़ा आ रहा है कसम से देखने का। आगे ज़्यादा जा नहीं सकते क्योंकि वहाँ पर ना उन्होंने पाबंदी लगाई हुई है कि बिल्कुल एंड पे जाके पानी के अंदर नहीं करे हो ना, कि बिल्कुल गीले ही हो जाओ। कुछ लोग नहाते भी, लेकिन हम जो है नहाने नहीं वाले, हम लोग सिर्फ देखने वाले हैं। मंठोका वाटरफॉल तो फ्रेंड्स हम लोग आए हुए हैं, लेकिन ओहो यार मैं यहाँ पर आके भूल ही गया, इंट्रो तो मैंने किया ही नहीं, जल्दी से कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी रिजवान इशरत एंड वेलकम टू अनदर न्यू व्लॉग। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, क्योंकि आपको पता है जब इतने कमाल के मैं व्यू आपको दिखा रहा हूँ तो अब आपका फ़र्ज़ बनता है ना आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करो। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके एक अच्छा सा कमेंट कर दो। और अब हम चलते हैं, देखते हैं हमने क्या करना है। मैं बाहर आया था अपना सामान लेने के लिए। वाटरफॉल के साथ साथ फ्रेंड्स यहाँ पर जो है रेस्टोरेंट भी है, आप लोग कुछ खा पी भी सकते हैं। कितनी अच्छी जगह यहाँ पर इन्होंने बनाई हुई है। ये जो फ्रेंड्स पानी है वो ग्लेशियर से यानी बहता, फ्रेंड्स ये जो पानी है वो ग्लेशियर से बहता बहता ऐसे बिल्कुल आई जा रहा है, और ये पूरा साल जो है ना वो ऐसे ही चलता रहता है। अब छोड़ो यार, आप लोग पानी का फ्लो चेक करो कितना फास्ट है, कितनी तेजी से पानी जा रहा है। हाँ जी फरहान भाई, मजा आ रहा है। बताओ किधर है हम, जल्दी बताओ। ये है मंठोका वाटरफॉल। मंठोका वाटरफॉल बताओ किधर है, किस जगह पर लगता है। मतलब ये लगता है खरमंग के रास्ते में। खरमंग के रास्ते में, मतलब कि स्कर्दू से कितना दूर लगता है ये? अराउंड 64 किलोमीटर। 64 किलोमीटर यार, 64 किलोमीटर में अगर आपको ये वाला वाटरफॉल देखने को मिलेगा, मेरे ख्याल से कोई बुरा नहीं है, आना चाहिए ना सबको, तो इसलिए लेके आया हूँ आपको। वेरी गुड। चलो यार तस्वीरें यहाँ पर बनाते हैं। चलो ओके फ्रेंड्स, अभी जो हम लोग फोटोशूट वगैरह कर रहे हैं, ठीक है। फोटोशूट देखते हैं कैसा होता है, अपना भी करवाता हूँ, फरहान भाई का भी कर। मेरे शॉट ले लो पिक्चर्स के, आ जाओ, बस करो अपनी पिक्चर्स। ओके गाइज़, यहाँ पर इस ब्रिज को क्रॉस करके हमने जो है अब मंठोका वाटरफॉल जो है उसके पास जाके तब वीडियोस बनानी है, ठीक है। और वो तेरी हिल कैसे रहा है, ये हिलता कितना ज़्यादा ब्रिज है। इस ब्रिज को क्रॉस करते हुए, इस ब्रिज को फ्रेंड्स क्रॉस करते हुए इतना ज़्यादा डर लग रहा है, पूरा ऐसे झूल रहे हैं हम लोग। तो अब जो है इस ब्रिज को मैं क्रॉस करने वाला हूँ। फरहान भाई ने अपनी वीडियो शूट करवा ली, अब आ गई है बारी मेरी, और ये हिल कैसे रहा है मैं भी दिखाता हूँ। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि यार ये वाला पानी में, अगर इस पानी में अगर कोई गिर जाए तो कहाँ जाके मिलेगा, उसका तो नामो निशान ही खत्म हो जाना है। मेरा तो दिल धक धक हो रहा है यार, कैसे क्रॉस करूँगा मैं इस ब्रिज को। हिलता ऐसे ये वाला ब्रिज के बंदा खुद हिल जाता है कि कभी पानी के अंदर ना बह जाओ, अगर पानी में गिर गए तो आपके साथ सही वाला मोय मोय हो जाना, और कहाँ जाके आप मिलोगे या आप मिलोगे भी नहीं, इसकी आपको कोई गारंटी नहीं है। ओए यार बड़े ड्रोना किस्म का ब्रिज था। अब जो है दूसरी वीडियोस में पिक्चर्स क्लिक करने लगे, बाद में देखते हैं और क्या करते हैं। मेरा टास्क है फ्रेंड्स, वहाँ से मैं चलता हुआ आया हूँ और यहाँ पर आके मैंने पिक्चर्स क्लिक करनी, और पानी इतना ठंडा है मेरा दिल भी नहीं कर रहा आगे जाने का, कि शूज़ पहने में और गीला हो जाना है मेरे शूज़ ने।
जो गाइस मैं नहीं चाह रहा था ना, मुझे वही काम करना पड़ रहा है और मुझे शूज़ उतारने पड़े हैं इधर पिक्चर्स लेने के लिए। तो अभी शूज़ उतार देते हैं। शूज़ जो है फ्रेंड्स मैंने उतार लिए, ठीक है। अब चलते हैं उस जगह पर, फरहान भाई वहाँ से पिक्चर ताकि क्लिक कर लें। भाईजान फोटो शूट के चक्कर में आपका भाई पूरा गीला हो चुका है। शर्ट सही है, मजबूत है, लेकिन ये पैंट पूरी गीली हो चुकी है मेरी। पैंट का मेरी हाल देखो ज़रा, पूरी गीली हुई पड़ी है। मुझे समझ नहीं आ रही आगे वापस भी जाना है तो क्या हालात होने हैं हमारे, सिर्फ और सिर्फ वाटरफॉल की वजह से। ओके गाइस, अभी जो है वाटरफॉल वगैरह इंजॉयमेंट कर लिए, ठीक है। अब निकलते हैं वापस, देखते हैं अगली कौन सी हमारी डेस्टिनेशन है। बाकी मंठोका वाटरफॉल पे मज़ा आ गया है, पिक्चर्स बहुत ज़्यादा क्लिक कर लिया आज। ओके गाइस, अभी जो है हम लोग फारिग हो चुके हैं इधर से अपनी फ़ोटो शूट वगैरह करने के बाद, वीडियोस बनाई हैं, फ़ोटो शूट बनाया और अब जो है हम इस जगह को बाय बाय करने वाले हैं। तो बस फटाफट से निकलते हैं कि आगे किधर जाना है। बाकी फरहान भाई कैसा रहा एक्सपीरियंस, ऊंचा बोलना। आउटस्टैंडिंग, आउटस्टैंडिंग। ओके 1 2 3 बाय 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 मंठोका वाटरफॉल। माशाल्लाह से यार, अल्लाह ताला की कुदरत चेक करो। पानी जो है फ्रेंड्स ग्लेशियर से आ ही जा रहा है और ये रुकता ही नहीं है, पूरा साल ये ऐसे ही चलता रहता है। आज जो फ्रेंड्स मैंने आपको ये प्लेस दिखा दी है ना, मेरी आप लोगों को ये सजेशन है, अगर आप लोग स्कर्दू कभी भी आएँ, ये 60 किलोमीटर दूर की राइड है, मंठोका वाटरफॉल आना मत भूलिएगा, क्योंकि इतनी कमाल की प्लेस है, इतना सुकून मिलता है आपको, पूरी दुनिया को आप भूल जाते हो, नेचर के साथ इतना कनेक्ट हो जाते हो ना, मैं आपको क्या बताऊँ। और आप बस इधर आओ जब भी, तो मंठोका वाटरफॉल लाजमी आना है। अब चलते हैं आगे और देखते हैं हमारी अगली डेस्टिनेशन कौन सी है और कौन सी जगह को हम जो है एक्सप्लोर करने वाले हैं। अभी जो है हम लोग मंठोका वाटरफॉल से निकल चुके हैं और 45 किलोमीटर्स जो है वो बैक आ चुके हैं वापस स्कर्दू वाली साइड पर। अब जो है हमने अपनी सेकंड प्लेस पर जाना है, जो कि है सरफरंगा कोल्ड डेजर्ट। तो आज उधर जाने वाले हैं, देखते हैं उसके बाद कौन कौन सी और चीज़ों को हम एक्सप्लोर कर पाते हैं स्कर्दू की। बाकी पीछे व्यू अच्छा था तो मैंने कहा एक दो यार शॉट्स ले लेते हैं, बाकी निकलते हैं, जैकेट पहनता हूँ और फिर निकलते हैं अपनी डेस्टिनेशन पर। अब चीज़ें छोड़ो यार, तुम लोग व्यू चेक करो ज़रा, और साथ साथ ये देखो ज़रा पानी की स्पीड चेक करो यार, कितनी स्पीड से पानी जो है ना वहाँ से ऐसे बहता हुआ आ रहा है। और ये देखो ये सारे जो है वो पहाड़ से आ रहे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा खौफनाक लग रहे हैं। पहाड़ों के ऊपर फ्रेंड्स आप लोग नज़र मारो ना, इधर खड़े होकर कसम से ऐसा लगता है कि ये लोग ना आपको, ये पहाड़ जो है हिप्नोटाइज आपको कर देते हैं अपनी तरफ। ये मुझ के अंदर, मेरे अंदर आओ, मुझ पर, मतलब क्या दिमाग इंसान का ना बाजू का देख के घूम जाता है इन पहाड़ों को भी। एक पल में तो फ्रेंड्स मैंने वहाँ पर नज़र भी नहीं मिलाई थी, क्योंकि भाईजान इतना मुझे खुद को खौफ आ रहा था। भाईजान हो जाता है ऐसा, हम लोग शहरों में रहने वाले, जब पहाड़ों को आके देखते ठीक है व्यू श्यू एक अलग बात है, लेकिन कभी कभार बंदा ना हिप्नोटाइज हो जाता है पहाड़ों को देख के। इसलिए जब कभी आए तो सही है सामने देखे, साइडों पर भी देखे, लेकिन इतना गौर से ना देखे कि आंखों को आपको हिप्नोटाइज ही कर दें पहाड़ जो है। वाली पिक्चर लेने का क्या मकसद है इस व्यू पर हैं, और जैकेट भी पहनी हुई ऊपर से वो अपना जो है वो लगा के। अच्छी है ये, ठीक है, सही है, मान गया हूँ। हम जो है अब सरफरंगा डेजर्ट की तरफ मूव ऑन करने लगे हैं। जैकेट पहनता हूँ, तेरी मैं भूल ही गया था जैकेट भी पहननी है, तो बस ये पहनते हैं और निकलते हैं फिर अपनी अगली डेस्टिनेशन पर, यानी सेकंड पॉइंट पर। ओके गाइज, अभी जो है हम लोग, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम लोगों ने कोल्ड डेजर्ट जाना है। सो भाईजान सुने मेरी बात, हम जिस जगह से गुजरते हुए आ रहे थे और जिस रास्ते में वो आना था, उस टाइम इतनी तेज़ आंधी आ रही थी और वो था डेजर्ट एरिया और इतनी ज़्यादा मट्टी वाले हालात हो गए थे ना। तो भाई हम लोगों ने डिसीजन लिया कि हम लोग आज नहीं वहाँ पर जाते, क्योंकि हवा चली, तो हमने वहाँ का कैंसिल करके और हम एक बड़ी कमाल किस्म की जगह पर आए। पहले वो मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। ये जो है जगह वो बहुत ही जानी पहचानी है स्कर्दू के करीब, जो कि है सतपारा लेक, जिसका पानी बहुत ज़्यादा यार ग्रीन है। लेकिन इस लेक के पास फ्रेंड्स इतना ज़्यादा रश तो नहीं है, वो इस वजह से क्योंकि इसका जो रोड है ना वो पीछे जो जहाँ से यानी स्कर्दू के मेन बाज़ार से आप लोग आते हो ना, 9 किलोमीटर का फासला है, लेकिन क्या इसका रोड जो है ना वो 3-4 किलोमीटर तक बहुत ज़्यादा ख़राब है, यानी लास्ट वाला जो पॉइंट है। तो मतलब कि है स्कर्दू के बाद जो सतपारा, वो एक गाँव टाइप है कुछ इस तरीके का, और उससे पहले ये वैली आती है जो कि ये इस तरीके का है। इसका ग्रीन पानी है जो कुदरती है, और इसकी गहराई जो है वो 700-750 फुट गहराई है, यानी 700 से 750 तक इसकी गहराई है, जो कि अभी हमें गार्ड ने बताया। तो ये लेक है, इसका पानी बहुत ज़्यादा ग्रीन है। हम लोग ने लेटेस्ट ब्लॉग में लुलूसर लेक नारायण को कवर किया था, लेकिन क्या वहाँ का ब्लू पानी था, लेकिन इतना ब्लू नहीं था जितना इसका जो पानी है वो ग्रीन है, इतना डार्क लग रहा है। देखो ज़रा वीडियो के अंदर भी ग्रीन आ रहा है। वीडियो के अंदर तो फ्रेंड्स इतना पता नहीं चल रहा होगा कि पानी ग्रीन है या नहीं, लेकिन ओरिजिनल में अगर आप देखें ना तो बहुत ज़्यादा ग्रीन पानी है। और यहाँ पर जो है इन्होंने बोर्ड लगाया होता है कि किनारे जाना और कचरा गंदगी फेंकना यहाँ सख्ती से मना है, कैमरे की आँख देख रही है। सो भाईजान आप लोग भी कभी आए सतपारा लेक तो इन चीज़ों का खास ख्याल रखें। हाँ, अगर पिक्चर्स वगैरह बनानी है तो पिक्चर्स बनाओ। एक सामने का एक और आते हैं, इन्होंने सतपारा का लिखा हुआ है आई लव सतपारा, आई लव पाकिस्तान। अभी वो मैं आपको पहले दिखाता हूँ। आस पास के फ्रेंड्स पहाड़ चेक करो ज़रा तुम लोग, और यहाँ पर लिखा हुआ है लव सतपारा।
और यहाँ पर लिखा हुआ है लव बल्तिस्तान, ऊपर लिखा हुआ है लव सतपारा और नीचे लिखा हुआ है लव पाकिस्तान। ये तो लिखा हुआ है। इसके बाद बड़ा ही हैवी किस्म का आपको लेक का व्यू मिलता है। ठीक है, आप लोग इधर खड़े होके, ये एक स्पॉट बनाया हुआ है पिक्चर स्पॉट, तो आप आराम से यहाँ खड़े होके पिक्चर्स भी क्लिक कर सकते हैं। फरहान भाई जो है वो गार्ड वगैरह से बात करें, मैंने सोचा मैं यहाँ पर खड़े होकर अपनी थोड़ी सी स्नैप्स बना लूँ, थोड़ी पिक्चर्स है सेल्फीज़ क्लिक कर लेते हैं फिर बाद में, तो क्योंकि इस जगह से चले जाकर हम लोगों ने होटल में स्टे करना है। 2 जगह को ही आज सिर्फ एक्सप्लोर कर पाएँ क्योंकि शाम के बज रहे हैं 5। एक और फोर्थ जगह है वहाँ पर नहीं जा सकती क्योंकि 5 बजे तक वो ओपन होता है और अभी तो बज रहे हैं 5 से ऊपर का टाइम। सो बस ये देखते हैं, उसके बाद निकलते हैं अपने रूम के लिए। पिक्चर्स पहले क्लिक कर लेते हैं, वो इंपॉर्टेंट है। इधर लिखा हुआ है फ्रेंड्स गुड बाय स्कर्दू और वेलकम सतपारा लेक स्कर्दू। वाओ, पिक्चर्स वगैरह फाइनली हम लोगों ने क्लिक कर ली हैं, वीडियोस वगैरह भी बना ली हैं। काफ़ी अच्छी लेक है यार ये, इसके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन फरहान भाई ने जो गार्ड से पूछी है। अभी ज़रा हम पूछते हैं फरहान भाई से कि क्या इन्फॉर्मेशन है, क्या खासियत है इस लेक की। फरहान भाई बस कर दो, कितना फ़ोन यूज़ करना है, बाकी क्या गार्ड ने बताया इन्फॉर्मेशन क्या है इस लेक के बारे में, खासियत बात ज़रा बताओ तो सही। ये गार्ड ने ये बताया है कि इससे आगे जो रास्ता जा रहा है, इधर दिखाओ, इससे आगे जो रास्ता जा रहा है, हाँ, एक सतपारा गाँव है। गाँव, हाँ, अच्छा, वहाँ पे भी लोग जाते हैं और उसके अलावा उसके आगे एक चेक पोस्ट है, अच्छा, जो कि आखिरी हदूद है, उससे आगे आप नहीं जा सकते, बिल्कुल एंड है बस सब। बिल्कुल। वाह, और उसके अलावा ये जो झील है ये कुदरती तौर पे ही बनी हुई है, लेकिन यहाँ पे अगर आप वहाँ पे दिखाओ तो हाँ जी, वो वापडर ने डैम बना लिया और डैम बनाने के बाद यानी कि उन्होंने एक किस्म का अपना कब्जा कर लिया कि इस पानी के ऊपर आप टैक्स वगैरह दो क्योंकि हम आपको पानी प्रोवाइड कर रहे हैं। अच्छा, टैक्स भी, लेकिन ये क्या पे सीन जो है? गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं वो इस चीज़ को नहीं मानते और वो यही कहते हैं कि ये टैक्स नहीं लगना चाहिए। फर्दर अगर इस झील की गहराई की बात की जाए वो तकरीबन 700-800 फुट से ज़्यादा ही है। 750-800, हाँ वो मैंने अभी पूछा था, सुना था मैंने, वो मैंने बता देता। यही वो पानी है जो कि पूरे स्कर्दू को प्रोवाइड हो रहा है, यही पूरे स्कर्दू को। यस, और तो यही ये पानी आपाशी के लिए भी यूज़ हो रहा है। यहाँ पे जो लोग आपाशी करते हैं यही पानी जो है आप कह लें कि कोई भी ज़रूरत पूरी करने के लिए जो भी आप मामला कर रहे होते हैं उन सारी चीज़ों के लिए यही पानी यहाँ पे यूज़ हो रहा है। फर्दर आप इसके अंदर जा नहीं सकते, मतलब कोई राफ्टिंग वगैरह का, फिशिंग वगैरह, मतलब कि पानी पी भी सकते हैं अगर यूज़ हो रहा है, इसका मतलब लोग पीते भी होंगे पानी। एग्जैक्टली। चलो सही है फिर तो, ये तो आप इसमें नहीं जा सकते, ये हुकूमत की तरफ से यहाँ की जो है वो अलाउ नहीं है कि आप इसमें जाके कोई राफ्टिंग करे, कोई बोटिंग करे, फिशिंग वगैरह करे। इसी वजह से यहाँ पे वो रास्ता बंद किया हुआ इन्होंने। कौन सा? यहाँ से नीचे रास्ता जा रहा है। हाँ जा तो वैसे नीचे है तो उस तरफ से, वो देखो वहाँ जहाँ पर बाइक किसी की खड़ी है वहाँ से ये रास्ता देखो निकल रहा है, ये वाली साइड, और ये टोटल यहाँ पे बाउंड्री बना के, मतलब कि नीचे का आप व्यू ले सकते हो, लेकिन अब नहीं जा सकते, गार्ड्स वगैरह यहाँ पर बैठे हुए हैं, गार्ड्स वगैरह बैठे हुए हैं, इस वजह से जा नहीं सकते। इधर गार्ड्स की ड्यूटी होती है और जब तक यानी कि अलाउ है यहाँ तक आना तब तक गार्ड यहाँ पे बैठा होता है, उसके बाद वो गार्ड भी ऊपर चल जाता है, लेकिन आप नीचे जाके पिक्चर्स वगैरह नहीं ले सकते। चलो जो भी है सीन, बाकी लेकिन एक चीज़ है कि हम निकल तो आए, रास्ता जो है इसका बहुत ज़्यादा ख़राब है, वो मैंने बता दी। ये चेक करो ज़रा, ये चेक करो ज़रा, ये रास्ता देखो, ये ऐसे ही जाएगा, लेकिन थोड़ा सा वो एक जो लाइन है ना वो सही रहेगी, बाकी जो है पूरा 3-4 किलोमीटर तक रास्ता ख़राब है। अगर आप देखो तो मैं जूम करूँ, हाँ ये जूम करूँ तो ये गाड़ी गुजर के जा रही है जो कि रास्ता है, और ये इतना ख़राब रास्ता है ना 3-4 किलोमीटर तक इसका कि मैं आपको बता नहीं सकता। ऐसी बात नहीं है कि अगर रोड ख़राब है, रास्ता ख़राब है, आप आ नहीं सकते, आप लोग आ सकते हो ईजिली अपनी कन्वेंस पे। अगर आप गाड़ी पर हो, बाइक पर हो, आप लोग आके आराम सुकून से, यहाँ पे 7-8 किलोमीटर दूर है स्कर्दू के मेन बाज़ार से, तो आप आराम से आओ, पिक्चर्स क्लिक करो। ये एक स्पॉट इन्होंने बना कर दिया है, यहाँ पर पिक्चर्स क्लिक करो और फिर निकल जाओ बस अपनी डेस्टिनेशन, क्योंकि यहाँ पर ये पीने वाला पानी है, तो ना यहाँ पर राफ्टिंग होती है ना दूसरी चीज़ें होती। सो ये सारी नॉलेज है फरहान भाई ने हमें ऑलरेडी दे दी है, ठीक है। तो बस यहाँ पर जो है वीडियोज़ वगैरह बना ली हैं, अब जो है निकलते हैं और देखते हैं फिर और हम कौन सी जगह को एक्सप्लोर कर और कौन सी जगह को जो है वो एक्सप्लोर कर पाते हैं। और जगह को करना एक्सप्लोर कि नहीं आज? नो नहीं, हाँ इट्स 5 मैं अभी बताया था 6 बज गए, चलो यार 5 बज गए, अब सीधा निकलते हैं रूम के अंदर, रेस्ट वगैरह करते हैं, क्योंकि सुबह से हम 8-8:30 बजे के मंठोका वाटरफॉल गए थे, फिर आपको पता है वहाँ से वापस आए, फिर खाना खाया और अब हम इधर आए। सो बस अब जो है निकलते हैं, देखते हैं आगे क्या करना है। सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ तो यार मुझे अब नज़र आई है, चेक करो, ये लिखा है ये बेंच जमाशुदा कचरे से बनाया गया है, गिलगित बल्तिस्तान को साफ और सरसब्ज रखें। मतलब कि ये कचरे से बनाया हुआ है,
वाह भाई वाह। हम लोगों ने साइंस की बुक्स में ये रीयूज रिसाइकल वाला जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है ना, वो यहाँ पर इंप्लीमेंट होता है और अव्वल में ये चीज़ें हो ही रही होती हैं। रीयूज रिसाइकल, जो हमारी प्लास्टिक बोटल्स हैं, जो हमारा कचरा, ये कहाँ जाता है? ये रीयूज होकर हमारे पास ही आता है ना। ऐसे ही गंदा पानी है, गंदा पानी भी तो साफ़ पानी में हमारे पास दोबारा हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं ना। तो ये सारा सिलसिला है। तो ये मैं बड़ा इंप्रेस हुआ ये बेंच को देख कर। तो आज पहली बार देखा है ऐसी चीज़ को जो कचरे से बेंच बना है। हैवी। रूम में वापस आ चुके हैं फ्रेंड्स। आज के दिन हम लोगों ने 2 जगहों को कवर किया है, करनी तो तीसरी जगह भी थी। मतलब कि हम लोगों ने वो कोल्ड डेजर्ट को भी कवर करना था, लेकिन हुआ ये यार एकदम से हवा इतनी तेज चलने लग पड़ी थी। मैंने शॉर्ट भी पीछे लगाया होगा, आप लोग देखना। तो हम लोग उसकी वजह से एक सतपारा लेक कर पाए और साथ में मंठोका वाटरफॉल। तो बस 2 एक्टिविटीज आज कर ली, 2 कल की थी। अब इंशाल्लाह कल देखेंगे कल हम लोगों ने क्या करना है। फिलहाल जरा चेंज करते हैं और देखते हैं फिर हमने क्या करना है रूम में आकर। रूम में आ गए, कसम से इतनी ज्यादा थकावट हो रही है ना, मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। बाय द वे मुझे याद आया यार, मैं स्कर्दू आया हूँ, मैं ये चीज कैसे भूल सकता हूँ। ये चेक करो जरा गाइस, आप लोगों को पता है मैंने नारायण से जो है वो फेमस जो है स्कर्दू यानी गिलगित बल्तिस्तान वालों की ये कैप खरीदी थी। अब इसको खोलते हैं और जरा पहन के 1-2 क्लिप्स तो यार बनाते हैं जरा। जी अस्सलाम वालेकुम। रिजवान साहब ने जो है वो अपनी पहन ली है जो गिलगित वालों की, गिलगित बल्तिस्तान वालों की जो है फेमस कैप। ठीक है, मेरा दिल कर रहा था, मैं वैसे यार यहाँ पर आ तो गया हूँ लेकिन पहनना ही भूल गया यार। 2-3 जगहों को कवर करके आ गया हूँ, अभी तक एक बार भी इसमें किसी में पिक्चर नहीं ली मैंने किसी भी प्लेस पर। और ऐसे फ्रेंड्स आप लोगों को बाहर के भी नज़ारे करवा देता हूँ कि भाई जान क्या हालात हैं। ये हैं बाहर के हालात। ठीक है, हवा वगैरह थोड़ी बहुत चल रही है, इतनी ज़्यादा नहीं चल रही। लेकिन यार स्कर्दू में बहुत ज़्यादा जो है ना वो बादल वगैरह आए हुए सड़क के ऊपर, तो कभी भी बारिश वगैरह हो सकती है, कोई पता नहीं, कभी भी हो सकती है। ओके गाइस, अभी जो है रात के बज रहे हैं 9 और हम लोग खाना खाने निकले हैं। यहाँ पर तो कोई भी मुझे बंदा ही नहीं नज़र आ रहा, सारी शॉप्स यहाँ पर बंद हो गई हैं। मतलब यार इतनी जल्दी शॉप्स बंद हो गई, हम खाना किधर खाएंगे? चलते हैं देखते हैं कोई खाने वाली शॉप ओपन हो बस। ये देखो फ्रेंड्स, सारी की सारी शॉप्स यहाँ पर बंद हो गई हैं। इस साइड पर तो पता नहीं है, लेकिन खाने के अलावा जो एक्स्ट्रा शॉप्स थी वो भी सारी बंद हो गई और रोड इतना सन्नाटे वाला हो गया। हालांकि दिन में इतना ज़्यादा यहाँ पर चहल पहल रहती है। यार वैसे अगर दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो लाहौर ही बेस्ट है। रात के 2 बजे भी चले जाओ तो इतना कुछ खाने को मिल जाता है। यहाँ पर तो सारी शॉप्स ही बंद है। अब चलते हैं आगे वाली साइड पर, लेट्स सी ओपन हो बाकी शॉप्स। चलिए जी गाइस, अभी जो है मैं इस व्लॉग को एंड कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको मैंने जो 2 चीज़ें दिखाई हैं आपको काफ़ी खूबसूरत लगी होंगी स्कर्दू में। आप इन जगहों पर आएँ और ऐसी जगहों पर ना घूमें तो फिर अच्छा नहीं लगता कि यार मज़ा नहीं आता। फिर सारी जगहों को एक्सप्लोर करना ज़रूरी है। सो इसलिए कह रहे हैं इंशाल्लाह अब आपसे मुलाकात करेंगे कल के व्लॉग में। कल भी हम बहुत सी नई जगहों को कवर करेंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। इस व्लॉग को कर दीजिएगा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।